अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज आपके लिए चिकन नगेट्स की रेसिपी लाई हूँ। बहुत मजे की और सिंपल सी रेसिपी है, जिसके लिए जो है हमने चिकन ले लेना है बोनलेस। यहाँ पर मैंने बोनलेस चिकन ले लिया है, चॉपर में डाल लेंगे ताकि अच्छे से जो है हमारे। और यहाँ पर मैंने 4 जो है ब्रेड के स्लाइस लिए थे, उनको दूध में अच्छे से सॉक कर लेंगे अपनी ब्रेड को। वो डाल देंगे और लहसुन पाउडर डाल देंगे 1 टीस्पून, और नमक डाल देंगे। नमक मिर्ची आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट ले सकते हैं, जैसे आप लोग खाते हैं, कमियाँ ज़्यादा। कुटी हुई मिर्ची ले लेंगे, काली मिर्ची ले लेंगे और हरी मिर्ची ले लेंगे। हरी मिर्ची ले ली थी मैंने 3। और फिर जो अच्छे से चॉपर को बंद करके अच्छे से जो है हम अपने नगेट्स का जो ये अच्छा सा वो नगेट्स का मसाला तैयार कर लेते हैं अच्छे से। देखिए कितने अच्छे से कीमा जो हमारा बन चुका है। अब जो हम इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। बिल्कुल आपने जो है बिल्कुल स्मूथ सा जो इसका मसाला होना चाहिए नगेट्स का। फिर जो है हमने एक एक करके हम बनाएंगे तो बहुत टाइम लगेगा नगेट्स को, इसलिए मैंने चॉपर को बीच में से फाड़ लिया था। इसमें तमाम नगेट्स का मसाला ले लेंगे और हाथ की मदद से इसे थोड़ा जो है फ्लैट कर लेंगे। हम नॉर्मल रखेंगे, ना ज़्यादा मोटा रखेंगे ना ज़्यादा पतला, नॉर्मल साइज़। फिर ये देखिए छुरी की मदद से हम इसे कट कर, इससे हमारा टाइम जो है ज़ाया नहीं होगा। और अच्छे से हम अपने इसको कट कर लेंगे चौकोर से बॉक्सेस में। साइज़ आप अपनी मर्जी से ले सकते हैं, कितना आपको बड़ा चाहिए कितना चौड़ा चाहिए। फिर ये कट हो चुके हैं, अब हम इसे एक एक करके उठा लेंगे और थोड़ा सा जो है हाथ से भी शेप दे देंगे ताकि और अच्छे लगे। फिर इसमें के लिए मैंने मैदा लिया है और लिक्विड स्लरी लिया है, ड्राई फ्लोर लिया है और ब्रेड क्रम्स लिया है। इन सब में हमने काली मिर्ची और नमक डाल देना है ताकि कोटिंग जो है हमारी फीकी फीकी ना लगे। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब शेयर लाजमी क्या करें, सब्सक्राइब के बगैर नहीं जाया करें। पहले हमने जो है लिक्विड स्लरी में डिप करना है, फिर ड्राई फ्लोर में डिप अच्छे से कोटिंग करनी है ड्राई फ्लोर की, फिर दोबारा से लिक्विड स्लरी में डिप करना है, फिर जो है ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करनी है। सब्सक्राइब लाजमी क्या करें, वीडियो को शेयर भी लाजमी क्या करें, लाइक भी, ताकि जल्दी जल्दी जो है अपना सिल्वर प्ले बटन जो है ले सकें। फिर ये देखिए ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद अच्छे से आपने एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स को जो है हटा लेना है। और अगर आपको कोई रेसिपी जो है चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ही बता सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऑयल ले लिया है, फ्राई पैन में गर्म ऑयल लेना है हमें, और हम इसमें नगेट्स रख देंगे फ्राई होने के लिए। अच्छे से हमने इसे गोल्डन ब्राउन कलर दे देना है। इसकी साइड चेंज कर लेंगे जब एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। और फिर देखें साइड में जो है हमने किस तरीके से फ्राई करना है ताकि साइड भी हमारी कच्ची ना रहे। चिमटे की मदद से हमने थोड़ी देर पकड़ के रखना है और फिर अच्छे से फ्राई हो चुके हैं गोल्डन ब्राउन माशाल्लाह से। और इतने मज़े के बनते हैं, ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट बॉक्स में भी कीमती राय का इजहार करिएगा। फिर जो है हम इसे डिश आउटिंग करेंगे। डिश आउटिंग करने के बाद ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी अच्छी लुक लग रही है। ज़रूर ट्राई करिएगा और फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा, बताइएगा कैसे लगे आपको। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।